रोकथाम के लिए उठाए गए कदमों की जांच डिबेट में सबसे पहले कपिल श्रीवास्तव आपका रुख करूंगी। जिस तरीके से देखा जा रहा है अन्य राज्यों को, दिल्ली समेत 4 राज्य ऐसे जिनको फटकार लगाई गई है, इस तरीके से मामले लगातार बढ़ रहे हैं, आप भी देख रहे हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश के मॉडल की तारीफ की जा रही है। जिस तरीके से व्यवस्थित तरीके से जो चीजें की जा रही हैं कोरोना से लड़ने के लिए प्रदेश सरकार के जो कार्य है उनकी यहाँ पर तारीफ की जा रही है, तो उसको लेकर आप क्या कहेंगे? क्या आप भी मानते हैं कि प्रदेश सरकार की तरफ से काम अच्छा किया जा रहा है कोरोना से लड़ने के लिए? नहीं, मैं हरगिज नहीं मानूंगा जी, क्योंकि किसी के पीठ ठोकने से पीठ ठुकाती नहीं है। आप किससे कह रही हैं? WHO ने कहा जी, WHO ने तो चाइना की तारीफ की थी और उस समय आदरणीय मोदी जी और मोदी जी के परम मित्र हमारे अमेरिका के प्रेसिडेंट साहब बहुत नाराज हो गए थे और उन्होंने कहां से लेके फंडिंग से लेकर के सारी पोजीशन WHO की खोल दी थी। तो WHO के एक मानक को आप निरस्त करते हैं और दूसरे की आप तारीफ सुना रहे हैं, इसका कोई मतलब नहीं। दूसरी चीज, मैं अब तब से आपकी एंकरिंग में एक बात सुन रहा था कि उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा लोगों का राज्य है और यहाँ पे कम कोरोना का केस जी। मैं आपको दूसरी चीज ये बता दूं कि उत्तर प्रदेश से ज्यादातर लोग तो दूसरे प्रदेशों में भी गए हुए हैं और वो जहाँ गए हुए दिल्ली के अंदर है, NCR के अंदर है या महाराष्ट्र के अंदर है, वहां वो भी प्रभावित है, वो तो यहाँ से गए हुए। तीसरी चीज आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में भले 24 करोड़ की जनसंख्या हो लेकिन यहाँ पर जो घनत्व है वो 800 लोग पर किलोमीटर है और दिल्ली के अंदर जो है 11,000 लोग पर किलोमीटर है। तो आप हमें बताइए, ये संक्रमित होने वाली चीज है। जरा सा विवेकशील अगर प्राणी होगा तो इस बात को सोचना चाहिए कि ये संक्रमण वाली चीज है। अगर घनत्व के अंदर अगर हम देखते हैं कि ज्यादा लोग ज्यादा कम क्षेत्र में रह रहे हैं तो वहां अगर कोई व्यक्ति संक्रमित होता है तो ज्यादातर लोगों को संक्रमित करेगा, इसलिए वहां के आंकड़े अधिक आते हैं। और तीसरी चीज आप बताइए, उत्तर प्रदेश के अंदर जब कोरोना काल के अंदर सारी चीजें चल रही थी और उस समय यहाँ के मंत्री काल कवलित हो रहे थे तो तमाम ऐसे विधायक और MLC जिनको हुआ वो लोग दिल्ली जा करके शरण लिए और उन्होंने दिल्ली के अंदर अपनी मेडिसिन कराई और ठीक होकर के वापस आए। तो कैसे हम ये मान लें कि सारी चीजें इन्हें सुचारू रूप से चल रही थी? आप याद कीजिए कि बाल चिकित्सा संस्थान गोरखपुर में 500 बेड का पहले ही से बंद करके तैयार था। उत्तर प्रदेश को क्यों नहीं फटकार लगाई? 2022 के लिए नहीं किया जा रहा था। हाँ, उन 4 राज्यों में उत्तर प्रदेश क्यों नहीं है? इसलिए उत्तर प्रदेश नहीं है कि उत्तर प्रदेश में जो इलाहाबाद से विश्वतीय रेखा होकर के गुजरती है, हमारी कंडीशन अन्य राज्यों से इम्यूनिटी सिस्टम में ज्यादा बेहतर है। हमारे यहाँ BCG के जो टीके रखते थे उत्तर प्रदेश के अंदर सबसे ज्यादा लगे हैं, वो भी एक बहुत बड़ा कारण है। और तीसरी चीज आपको बतावे कि अगर कोई सरकार डाटा मैनेजमेंट बहुत अच्छे से कर ले, आपको मैं बता दूं मौतों के आंकड़े यहाँ पर बहुत ज्यादा हेरी फेरी की गई है उत्तर प्रदेश के अंदर। और जो हमारे ही एक समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता थे रवि श्रीवास्तव जी, जिनकी कोरोना से मृत्यु हुई थी और ऑक्सीजन नहीं मिल पाया था, उनको भी कोविड के अंदर नहीं दिखाया गया और कंप्यूटर में अपलोड नहीं किया गया, जिसका दुष्परिणाम उनका पूरा परिवार भोग रहा है। तो योगी सरकार और भारतीय जनता पार्टी ये आंकड़ों की मेकिंग पार्टी है और ये जो आंकड़े देती है उसके 10 उलट देश की तस्वीर होती है। मैं जल्द आपका रुख करूंगी। अश्विनी जी, कपिल जी आपकी बात पर भी कुछ प्रतिक्रिया देना चाहते हैं। कपिल जी आप कहिए, फिर उसके बाद मुझे अभिषेक जी के भी पास जाना है। बहुत से जो हमारे मेहमान है वो अभी इंतजार कर रहे हैं अपनी बारी का, तो आप थोड़ा जल्दी। मैं बहुत शार्ट में कहूँगा जी। देखिए मोनिका जी और काजोल जी, अभी तक हमारे मित्र अश्विनी शाह ने जो भी बातें परोसी उसमें मेरे द्वारा उठाए गए प्रश्नों का एक जवाब नहीं था। चाहे वो घनत्व के मामले में रहा हो, टेस्टिंग के मामले में रहा हो या अन्य जो मैंने इनके ऊपर उठाया, उस पर उन्होंने कोई बात नहीं की। इन्होंने हवाई जितनी बातें थी बैंड बाजे से लेकर के और लोगों के 100 लोगों के प्रोग्राम तक किया। अरे साहब, आप तो वो सरकार है जो 500 पे लॉकडाउन लगाते हैं और 50 लाख पे लॉकडाउन हटा देते हैं और कारण कुछ दे ही नहीं पाते। जी, आपको तारीफ भी नहीं माननी है, आपको तारीफ भी नहीं करनी है, लेकिन कमियां निकालिए, लेकिन कमियों के साथ सुझाव भी दीजिए। पूरी बात आ जाने दीजिए, ठीक है, पहले पूरी बात आ जाने दीजिए। अगर आपने बैठाया मुझे तो पूरी बात आने दीजिए। मैं तथ्यवार जानकारी भी दूंगा, तथ्यवार मैं पूछूंगा। बिल्कुल, सुझाव मैं एक बात ये पूछना चाहता हूँ कि महाराष्ट्र के अंदर जो टेस्टिंग हुई है वो उत्तर प्रदेश से 10 टाइम्स
स्कोर है, उत्तर प्रदेश में नहीं हुई। उत्तर प्रदेश के अंदर एंटीजन टेस्ट किया गया, जिसकी की 95% की जो प्रमाणिकता है वो पहले ही से संदिग्ध है। और जो आप रेमडेसिविर बता रहे हैं, ये हवाई बात है। हम लोग कभी किसी मोहल्ले में आप किसी ने सुना भी नहीं होगा कि किसी के मोहल्ले में जा रहे हैं। तो ये हवाई की सरकार है, जितनी प्रस्तुत कर रहे हैं। 200 वेंटिलेटर के इन्होंने ऑर्डर प्लेस किए थे, आज से 3 महीना हो गया, एक भी वेंटिलेटर की सप्लाई नहीं है। और ये 1000 करोड़ की जो बात कर रहे हैं, इन्होंने तो उत्तर प्रदेश के अंदर आपदा को जो है वो प्रबंधन में अपना प्रबंधन खोज लिया और पूरा भ्रष्टाचार कर दिया 1000 करोड़ रुपए का। जो चीज 500 रुपए की मिलती थी, ये 5000 रुपए में खरीदे। हाँ। तो थर्मामीटर से लेके स्कैनर और कोरोना किट से लेकर हर चीज की तो जांच इन्होंने किसी पे बात नहीं हुई है, उस पर कार्रवाई भी हुई है, ये सारी चीजें जांच भी हुई है। फिर क्या कपिश जी, अश्विनी जी, देखिए कपिश जी और अश्विनी जी, जो आंकड़े आप गिना रहे हैं वो आंकड़े हमारे पास भी हैं, कितनी टेस्टिंग हुई है, कितनी नहीं हुई है, ये आंकड़े हमारे पास भी है। देखिए फिलहाल वक्त है, फिलहाल एक एग्जाम्पल सेट करने का समय है। देखिए कपिश जी, आपको वक्त दिया था बोलने का, अब सुन लीजिए कपिश जी, और भी मेहमान यहाँ पर इंतजार कर रहे हैं, आपको रुक करूंगी मैं। ठीक है कपिश जी, ठीक है आप भी बोलिएगा। कपिश जी जो है महाराष्ट्र के अंदर हुई है। कपिश जी आपको बोलने का समय दिया जाएगा। देखिए हमारे पास 1 घंटा है, हम सबका रुख करेंगे। कपिश जी, इन्होंने इंटेलिजेंट टेस्ट करवाए। कपिश जी हम सबका रुख करेंगे, हमारे पास पूरा 1 घंटा है, मैं आपका भी रुख करूंगी। फिलहाल अभिषेक जी कुछ कहना चाह रहे हैं। क्यों है कपिल भाई, थोड़ा धीरज रखें। ठीक है अश्विनी जी, वो तो कहना पड़ेगा ना। कपिश जी, अश्विनी जी, एक सेकेंड अभिषेक जी, आप मैं आप ही से कुछ क्वेश्चन कर ले रहा हूँ, क्योंकि हमें लग रहा है कि ये डिबेट जो है वो महिमा मंडित करने के लिए बैठाई गई है। ऐसा नहीं है कपिश जी, बिल्कुल ऐसा नहीं है। देखिए अश्विनी शाही जी बैठे हैं आपके सवालों के उत्तर देने के लिए। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कपिश जी। मैं तथ्य दे रहा हूँ, सुनिए। मोदी सरकार ने WHO को खारिज किया था, और क्या बोलते हैं ट्रम्प साहब ने खारिज किया था, वो सही था या गलत था? ठीक है जवाब दीजिए इस पर। दूसरी चीज नहीं, आप बताएं। और दूसरी चीज सरकार में मैं नहीं हूँ, मैं नेता नहीं हूँ, सरकार में मैं नहीं बैठी हूँ। आप भूटान की क्यों नहीं बात करते हैं? आप म्यांमार की क्यों नहीं बात करते हैं? आप वियतनाम की क्यों नहीं बात करते हैं? देखिए कपिश जी, बात यहाँ कोरोना की हो रही है, अपने देश की कोरोना की हो रही है, एक राज्य की हो रही है, और दूसरे ऐसे राज्य हैं जिन्हें सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई है उनकी हो रही है। अब बात को कहाँ से कहाँ लेके जा रहे हैं? देखिए हम ये नहीं कह रहे हैं कि योगी सरकार की तारीफ हो रही है, महिमा मंडन नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगर किसी राज्य ने एग्जाम्पल सेट किया है तो उसे मानने में क्या हर्ज है? सुन लीजिए कपिश जी, कपिश जी सुन लीजिए, आंकड़ों के साथ सीधी बात मैं कह रहा हूँ आपसे कि आप कपिश जी देखिए पहली बात तो ये आप मेरी बात सुन लीजिए। एक बात आपको पूछ रहा हूँ कपिश जी पहले आप मेरी बात सुनिए। ये कौन सी चीज थी जिसपे 500 रुपए लॉकडाउन कपिश जी ये डिबेट हमने कोरोना को लेकर की है, देश में कोरोना का संक्रमण बढ़ रहा है, आगे दूसरे राज्यों को कैसे क्या कदम उठाने चाहिए इसलिए की है, ताकि आप लोगों के सुझाव मिल सके। वो कैसे करना चाहती थी, लोगों को आवाज करना चाहती थी, तो वहाँ पे आपने सवाल उठाए, आपने सवाल किए, कपिश जी आप तो सुन ही नहीं रहे हैं। ठीक है अश्विनी जी मैं जवाब ले लेती हूँ। शामिल हुआ है, सवाल करने के बाद सुनना भी पड़ता है। कपिश जी सवाल करने के बाद सुनना भी पड़ता है। अश्विनी जी देखिए उन्होंने कहा है कि जब WHO उत्तर प्रदेश की तारीफ करता है तब WHO ठीक है, लेकिन चीन की तारीफ की जाती है तो उसको आप नकार देते हैं, ऐसा क्यों? ये दोहरा रवैया क्यों है? आप कर रहे हैं। अगर WHO पे उन्होंने प्रश्न पूछा तो बताइए, जब WHO ने चीन की तारीफ की थी तो मोदी जी ने क्यों विरोध किया था, ट्रम्प साहब ने क्यों विरोध किया था? तो दो तरह की बातें मत कीजिए सुनी चाहिए। आप मुझसे दो तरह की बातें नहीं कर पाएंगे, मैं पकड़ के रखता हूँ। मैं विपक्ष में हूँ दिल्ली करवानी और अपने अधिकारों को भी जानता हूँ कि अब सरकार हमें अपने कामों में शामिल करेगी। विपक्ष के पास कोई पावर नहीं होता, आईना दिखा सकते हैं, और आईना दिखाने में भरपूर कोशिश की, मानव संपदा भी आप नहीं बचा पाए और देश की जीडीपी भी नहीं बचा पाए। लेकिन कपिश जी ऐसे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ये डिबेट लोगों को जागरूक करने के लिए है, अगर लोगों को डिबेट समझ में नहीं आएगी तो लोग जागरूक कैसे होंगे? अश्विनी जी आप बोलिए, कपिश जी आपको मौका क्या बोलने का?
योगी आदित्यनाथ ने अपने संविधान के अंदर कहा कि देखिए कपिल जी, इस बात का जवाब तो अश्विनी जी देंगे, आप सुन लीजिए। अश्विनी जी जवाब दे रहे हैं, आप सुन ही नहीं रहे हैं। अरे उत्तर प्रदेश ने जरूर कुछ अच्छा काम किया है, आंकड़े में मरने वाले बेहतर काम किया है, आया है और हमने केवल 2 लगाया है। 13 लोगों की लाश को बचाने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया है। आज हम ये कहें कोई उत्तर प्रदेश सरकार आदित्यनाथ योगी मोदी हो क्योंकि आज समझ में नहीं आ रहा है, जनता को जागरूक करने के लिए डिबेट रखी गई है। ऐसे आप सरकार से मत पूछ पाइएगा। देखिए कपिल जी, सरकार से भी पूछा जा रहा है, सत्ता पक्ष आपके जो सवाल है सब उनसे पूछे जा रहे हैं। आपको विपक्ष पर निगरानी का आपके जो सारे सवाल है वो पूछे जा रहे हैं। संविधान पर भरोसा है तो संवैधानिक बंधन पूछिए। देखिए कपिल जी, जो भी आपके सवाल है वो सारे पूछे जा रहे हैं सत्ता पक्ष से। होती है सत्तासीन दल के पास शक्ति होती है किसी का कल्याण करने की, विपक्ष के पास सिर्फ आईना दिखाने की शक्ति हमारे संविधान ने दिया है। किस बात की खींच आप निकाल रहे हैं? मैंने आपसे कहा कि जो भी आपके सवाल है उसके लिए अश्विनी शाही जी बैठे हैं। आप सारा करेंगे अवेयरनेस का प्रोग्राम कपिल जी सुनिए, किस बात की खींच आप निकाल रहे हैं? मेरी बात सुनिए। मैंने आपसे कहा कि आप सवाल कीजिए, आपके सवालों के लिए, आपके सवालों के उत्तर देने के लिए अश्विनी जी यहाँ पर बैठे हैं। सत्ता से पूछना चाहिए, आप विपक्ष से पूछ रही है। नहीं देखिए, आप बताइए क्या सोचा देने के लिए पूछा जा रहा है, आप पूछिए ना। का प्रोग्राम कौन चलाएगा? नहीं आप पूछिए ना, का प्रोग्राम कौन चलाएगा? आप पूछिए ना, आपको अगर सही लगता है जो चीज है आप पूछिए। पब्लिक करेगी कि सरकार सरकार की तरफ से, सत्ता की तरफ से अश्विनी जी बैठी है जवाब देने के लिए। CPSC और अगर जिला चिकित्सालय मेडिकल कॉलेज एम्स देने हैं तो विपक्ष देगा कि सत्ता पक्ष देगा? किस तरह का ये प्रश्न? बिल्कुल सही बात है आपकी, बिल्कुल सही बात है, और ये इसका जवाब मैं अश्विनी जी से लूंगी। लेकिन एक सवाल ये भी है कपिल जी कि अगर आप विपक्ष में हैं तो आपका हक है पूरा सवाल करने का, लेकिन सुझाव देना भी आपका हक है, आप सुझाव दीजिए। सिर्फ सवाल उठाना सही नहीं है। माना जाए बिल्कुल सही बात है आपकी, सही बात है, और अश्विनी जी से हम जवाब लेना चाहेंगे। अश्विनी जी जवाब बहुत खफा है, कपिल जी बहुत खफा है आपकी सरकार से, आप जवाब दीजिए। संसद के सत्र आयोजित नहीं करते। अश्विनी जी, ये आरोप अभिषेक जी का भी है, कपिल जी का भी है कि आपकी तरफ से बोला जा रहा है कि विपक्ष के सुझावों का स्वागत है, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। अभिषेक जी की भी यही शिकायत है कि आप अभी सवाल कर रहे थे, जब वो जवाब दे रहे हैं तो आप सुनना ही नहीं चाह रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी अब कैसी बात कर रही है? को डिरेल करने के लिए बैठे उल्टी बड़ाई मान ले, यानी कि उल्टी बड़ाई मान ले कि उन्हीं की बड़ाई करता है, बड़ाई करने योग्य नहीं हो। कपिल जी जो गुनहगार हो उनकी बड़ाई करता है, जदीद की बड़ाई किया था और मोदी जी ने उसका विरोध किया था और उन्होंने ये कहा था कि किस तरीके से मजदूरों के रहने के खाने, प्रधानमंत्री जी सबने सराहना की है। कहाँ ये जाएंगे? कर दिया, ये तो घोटाले मारो की सरकार। कोरोना रोकथाम की हो रही है, आप निकालों पर पहुंच रहे हैं। ठीक है अश्विनी जी, ठीक है कपिल और जी, इन्होंने सिर्फ आंकड़ों की अभी हमें CBI ने 3 दिन ठीक है पहले अश्विनी जी, यहाँ ठीक है पर जो कपिल जी, है हमारे गौरव चंदेल घोटाले के लोगों को गिरफ्तार किया। क्या कहिएगा? ये सरकार में थे, ये घोटालों की क्या बात करेंगे? एनडीए पे भी कपिल जी मैं गुजारिश करूंगा जरा कपिल जी कुछ समय बाकियों को भी बोलने दें। और योगी सरकार कपिल जी कुछ समय बाकियों को भी बोलने दें, मैं गुजारिश करूंगा आपसे। कुछ समय बाकी जी काफी सारे पैनलिस्ट अवेलेबल हैं, बाकियों को भी बोलने दें, मैं थोड़ा सा समय चाहूंगा आपसे। कपिल जी ठीक है। जिस उत्तर प्रदेश की तारीफ की बौखलाहट है कपिल जी, और चुनाव के नतीजों की बौखलाहट है, क्योंकि जिस तरीके से आप लगे हुए हैं बिल्कुल तथ्यों से दूर है। आप आवाज ऊंची करने से जो आपके तथ्य हैं वो सही नहीं हो जाते। कपिल जी आपको इस गंभीरता को समझना पड़ेगा, अभी जो सिचुएशन है गंभीरता को समझना पड़ेगा, एक्सेप्ट करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे बेटे यहाँ नहीं बाहर जनता को भी ये लगेगा कि उत्तर प्रदेश की तारीफ से नहीं, आपको उत्तर प्रदेश में उपचुनावों के नतीजे, अरे संविधान आप बार बार संविधान की बात करते हो तो संविधान को अधिकार आपको
बाकियों को भी मौका दीजिए अपनी बात रखने का। जो जनता हम लोगों को सुन रही है, आप लोग अपनी पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव की तरह यहाँ चैनल पे हैं, कोरोना से वो ये अपेक्षा नहीं करती है आपसे। बजट था उसमें कितने सीएम योगी सरकार ने